हेलो दोस्तों आज ना मैं आपको मेवात के बारे में कुछ बताऊंगी। जो मैंने लिखा है वो पढ़कर सुनाऊंगी और मैं मेवात के बारे में कैसा महसूस करती हूँ। जो लोग मेवात से बिलोंग करते हैं वो तो शायद समझ जाएंगे, उनको सब कुछ पता है मेवात के बारे में, मगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको मेवात के बारे में नहीं पता। तो मैं कैसा महसूस करती हूँ मेवात के बारे में, मैंने उस बारे में कुछ लिखा है और आप उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आएगा। इवन तक आप सब समझ पाएंगे कि मेवात है क्या। मेवात ना हरियाणा का एक हिस्सा है जहाँ पर मेव कम्युनिटी रहती है, इसलिए उस जगह को मेवात कहा जाता है। मैं भी उसी कम्युनिटी से बिलोंग करती हूँ और मेरे गांव का नाम कोट है जो कि उटावड़ से बिल्कुल सटा हुआ है और मेवात में है। मेरे पेरेंट्स भी मेवात के ही थे, तो मैंने बचपन से मेवात को महसूस किया है, देखा है। उसी थॉट्स को, उसी फीलिंग को लेकर मैंने लिखा है और मैं पैदा भी मेवात में ही हुई थी, तो उस बारे में मैंने कुछ लिखा है। ठीक है, आपको सुनाती हूँ। और आप सबका दिल से बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आप सब ने मुझे अपना कीमती वक्त देकर सुना और बहुत प्यार भी किया। कमेंट्स के ज़रिए भी मुझे बताया कि आपको मेरा लिखा हुआ, सुनाया हुआ अच्छा लगता है। आप सबको दिल से थैंक यू। और मेरे लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि आज तक मुझे मेरे घर वालों ने भी नहीं सुना, किसी ने भी अप्रिशिएट नहीं किया। तो ये मेरे लिए बहुत मायने रखती है ये चीज़। उम्मीद करती हूँ अल्लाह आपका और मेरा साथ ऐसे ही बनाए रखे, मुझे भी तौफीक दे अच्छा अच्छा लिखने की, और आप सब इसी प्यार से मुझे सुनते रहें। ठीक है दोस्तों, बहुत सारा शुक्रिया, बहुत सारा थैंक यू। तो चलिए आपको मेवात के सफ़र पर लेके चलते हैं कि मैं मेवात के बारे में कैसा महसूस करती हूँ। मेरी जन्मभूमि मेवात, मेरी जन्मभूमि मेवात। कहते हैं ना अजीब सा लगाव होता है जहाँ हम पैदा होते हैं। सच ही कहते हैं। मुझे भी बहुत लगाव है मेवात से, मुझे भी बहुत लगाव है मेवात से। यहीं जन्मी थी मैं भी तेरी मिट्टी में ही मेवात, यहीं जन्मी थी मैं भी तेरी मिट्टी में ही मेवात। पली बढ़ी दिल्ली में हूँ मगर दिल में मेरे आज भी बसता है मेवात। वो लहलहाते सरसों के फूलों वाले खेत, वो लहलहाते सरसों के फूलों वाले खेत, वो ग्वालियों के पीछे पीछे चलती गायें भेड़ बकरियों की खेत, वो जोहड़ों पे बच्चों की किलकारियाँ, वो पानी भरती कपड़े धोती बैरबानियाँ। बैरबानियाँ मेवात में औरतों को बोलते हैं, लेडीज़ को बोलते हैं। ठीक है, ये वो मंजर है जो मुझको याद आते हैं, ये वो मंजर हैं जो मुझको याद आते हैं। कभी कभी मेरी आंखों में आंसू भी ले आते हैं। मेरे बहुत करीबी और कुछ अजीज भी, मेरे बहुत करीबी और कुछ अजीज भी मेवात की मिट्टी में ही दफन हैं, जो अक्सर यादें बनकर मुझे मेवात खींच लाते हैं, जो अक्सर यादें बनकर मुझे मेवात खींच लाते हैं। ये तो है सिर्फ सिक्के का एक पहलू, ये तो है सिर्फ सिक्के का एक पहलू, इसका दूसरा पहलू बिल्कुल बेजार है। चंद घंटों की दूरी पर बसा दिल्ली से मेवात है, चंद घंटों की दूरी पर बसा दिल्ली से मेवात है, मगर फ़र्क इतना कि बरसों से ये इलाका अपनी ज़रूरी सहूलियतों का भी मोहताज है, मगर फ़र्क इतना कि बरसों से ये इलाका ज़रूरी सहूलियतों का भी मोहताज है। खुद ही देखो ना दोस्तों कहाँ दिल्ली और कहाँ आज हमारी मेवात है, खुद ही देखो ना दोस्तों कहाँ दिल्ली और कहाँ आज हमारी मेवात है। सदा से नेताओं ने सिर्फ यहाँ वोट बैंक बनाया है, सदा से नेताओं ने सिर्फ यहाँ वोट बैंक बनाया है। वादों के नाम पर सिर्फ ख्वाब ही तो दिखाया है, वादों के नाम पर सिर्फ ख्वाब ही तो दिखाया है। तालीम से पिछड़ा हुआ खुद ही की मुश्किलों में उलझाया है, तालीम से पिछड़ा हुआ खुद ही को खुद ही की मुश्किलों में उलझाया है। कभी दीन का गढ़ था मेरी मेवात, कभी दीन का गढ़ था मेरी मेवात, आज घर घर में बददीनी का साया है, आज घर घर में बददीनी का साया है। दोस्तों टटोलो खुद ही अपने आप को, दोस्तों टटोलो खुद ही अपने आप को, इस बर्बादी में किस किस ने हमारा साथ निभाया है।
टटोल कर तुम फिर खड़े हो जाना, टटोल कर खुद को तुम फिर खड़े हो जाना, बेकार है नेताओं से उम्मीद लगाना। खुद ही खुद को संभाल लो, अपने जहन को तालीम से संवार लो, खुद ही खुद को संभाल लो, अपने जहन को तालीम से संवार लो। चलो ना अपनी इस मेवात को बद से बेहतर की ओर ले चलें, चलो ना अपनी इस मेवात को बद से बेहतर की ओर ले चलें, चलो ना अब इसकी खातिर कुछ खुद में ही बदलाव करें, चलो ना अब इसकी खातिर कुछ खुद में ही बदलाव करें। मिट्टी है ये हमारी, क्यों ना इसका हक खुद को संवार कर अदा करें, मिट्टी है ये हमारी, क्यों ना इसका हक खुद को संवार कर अदा करें। इंशाअल्लाह बहुत बेहतर हो जाएगी मेवात, इंशाअल्लाह बहुत बेहतर हो जाएगी मेवात, अगर पढ़ेंगे सब बेटा बेटी मिलकर, अगर पढ़ेंगे सब बेटा बेटी मिलकर, खूब तरक्की भी करेगी मेवात। बैकवर्ड के ठप्पे को हटा लो ना मेरे, चलो ना तालीम की कमी को पढ़ लिख कर हटा लो ना मेवात से, चलो ना तालीम की कमी को पढ़ लिख कर हटा लो ना मेवात से। नौजवानों को नशे से बचा लो, नौजवानों को नशे से बचा लो, उठो ना अब तो खुद को खुद ही संभालो, उठो ना अब तो खुद को खुद ही संभालो। यही मेरी गुजारिश है आपसे यही मेरी गुजारिश है आपसे, वक्त रहते बचा लो ना बिगड़ते हुए हालात से, वक्त रहते बचा लो ना मेवात को बिगड़ते हुए हालात से। मेव कौम की हर बुराई को आओ ना सब मिलकर ये कसम खा लो, दूर करेंगे हम अपनी कौम की हर बुराई को, आओ ना सब मिलकर ये कसम खा लो। सब नहीं तो कुछ तो बदलेगा, सब नहीं तो कुछ तो बदलेगा, बिखरता हुआ मेवात फिर से संभलेगा। इस उम्मीद से ये सब कहा और लिखा है दोस्तों, इसी उम्मीद से ये सब कहा और लिखा है दोस्तों। अगर बदलाव चाहते हो तो खुद को बदल दो ना दोस्तों, अगर बदलाव चाहते हो तो खुद को बदल दो ना दोस्तों। दोस्तों यहाँ मैं फिर आपको एक मैसेज ज़रूर दूंगी, जैसा मैं सोचती हूँ कि अगर हम बदलाव चाहते हैं ना किसी भी चीज़ में, किसी भी, चाहे वो हमारी सोसाइटी है, चाहे वो कोई भी चीज़ है, चाहे वो हमारी डेली की लाइफ है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, तो उसके लिए ना हमें खुद को बदलना पड़ेगा, ऐसे बदलाव नहीं आता। तो मैं आप सब से यही गुजारिश करती हूँ, अगर आपको मतलब थोड़ा सा भी लगता है कि हाँ हमारे कुछ बदलने से कुछ बदल जाएगा, तो प्लीज़ दोस्तों खुद के अंदर सुधार और बदलाव करने की ज़रूरत है। उम्मीद करती हूँ आप मेरी बात को समझेंगे, और यही मेरी आप सबसे गुजारिश है। और फिर से दिल से आप सबका शुक्रिया मुझे सुनने के लिए।